बाबा का नूरी का हो। गणपति बाबा मोरिया, जय जय श्री बाबा, जय जय श्री बाबा, जय जय श्री बाबा। माता तेरी पार्वती, माता तेरी पार्वती, महादेवा जय जय श्री बाबा, जय जय श्री बाबा। अब हाथ उठाना नहीं उठाना, ताली सभी भक्त बजाना और मुख से भी गाना। क्या मां शारदे, मां शारदे, मां शारदे, मां शारदे, हो मैया, हो मैया। मैं मांगती हूँ हमने इस बाबा से अति वीर हनुमाना, अति बलिदाना, नाम रसिया रे ब्रह्मन। जरा दोनों हाथ बढ़ाइए, सभी भक्त जरा दोनों हाथ बढ़ा के ऊपर, जिनके हाथ पर मेरे बालाजी महाराज सीधे उनके घर पर चाहते हो तो दोनों हाथ बढ़ाइएगा और ताली बजाकर वीर हनुमाना, अति बलिदाना, वीर हनुमाना, अति बलिदाना, नाम रसिया रे ब्रह्मन रसिया रे, अति नाम रसिया रे बलिदाना, वीर हनुमाना, अति बलिदाना, नाम रसिया रे ब्रह्मन रसिया रे, अति नाम रसिया रे ब्रह्मन रसिया रे।
रखवाला फिर तेरी माला संकट हरियो रे व्रत बंदी बंदियो रे संकट हरियो रे वो भगवतियो के बाब आज भूल जाएंगे राम आएंगे के बाब आज भूल जाएंगे राम आएंगे जब राम आएंगे तो क्या करोगे दोनों हाथ हिलाएंगे राम आएंगे तो आपकी ना सजाओगी राम आएंगे तो ना सजाओगी राम आएंगे तो आपकी ना सजाओगी आएंगे तो ना सजाओगी बीबी चला दिवाली मैं बनाऊंगी दिवाली मैं मनाऊंगी मेरे जन्म के सारे पाप बीत जाएंगे राम मेरे जन्म के सारे पाप तो गाइस अब हम आ चुके हैं खाने की तरफ। आप देख सकते हैं खाने का माहौल। ये कड़ी, ये पनीर, ये पूड़ी और पापड़ और ये छोले और ये हमारा मौसेरा भाई मुरादाबाद से आया है। वो भी है क्या पता ना मिक्स वेज था भाई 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 यस यस ले लो और लो और लो। ये रायता, बूंदी का रायता ना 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 और ये गुलाब जामुन बड़ा शाम में गोल गोल श्याम प्रेमी है तो ये श्याम जी के कीर्तन में आए मुरादाबाद से और ये इन्हें साथ में लाए हैं भाई ये इन्हें साथ में लाए हैं। इनका नाम रोहित भाई है और इनका नाम इनोसेंट है। इनोसेंट इनकी शादी होने वाली है। तो माहौल और कीर्तन अभी उधर चल रहा है और अभी भीड़ इधर आने वाली है टूट कर क्योंकि सब लोग भूखे बैठे हैं। और लोग हमारी जिया जी खिला रहे हैं आपको टमाटर और टमाटर खाने जाते तो खाइए और दिखा सकता हूँ मैं आपको ये है माहौल। तो चलो कुछ खाते पीते हैं। ये प्रसाद रखा हुआ है, ये बच्चे खा रहे हैं और अब जो हो चुका है डांस चालू। और आप सब लोग ये लड़की जो देख रहे हैं आज है इसका जन्मदिन। एडवोकेट हो तुम? एडवोकेट कब से? अगले 2 साल से अच्छा अच्छा आने वाले। और ये सब कहाना बनता हुआ पूड़ी पूड़ी सब पिकती हुई यहाँ पे मामला सेट। चुकी है केक की तैयारी। केक आज हमारी बहन का जन्मदिन है तो उसकी तैयारी फिट। फिटम फिट तैयारी केक की। क्योंकि यहाँ पर मामा की और क्या बोलना है ताली को बजाना। हम सब बोलेंगे सखी
भावंग जाऊंगी जाओ रे हम जाओ। अरे होली खेले रघुबीरा या बदुन होली खेले रघुबीरा होली खेले रघुबीरा या बदुन होली खेले रघुबीरा अरे होली खेले रघुबीरा या बदुन होली खेले रघुबीरा होली खेले रघुबीरा होली खेले रघुबीरा अरे होली खेलने रघुबीरा या बदुन होली खेलने